गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू अन्नपूर्णा मिश्रा शॉर्ट ब्लॉग। आज मेरे टेरेस गार्डन में खिला है ये ब्राइट येलो पोर्टुला का, जो बिल्कुल एक छोटा सा सनसाइन अम्ब्रेला लगता है। इतने छोटे होने के बाद भी इनकी ब्राइटनेस और ब्यूटी दिल को इंस्टेंटली हैप्पी कर देती है। नेचर का ये सिंपल सा मैजिक हर दिन एक फ्रेश और पॉजिटिव फील देता है। जनरली ये डिफरेंट कलर वेराइटी के होते हैं एंड मेरे पास इसके दो कलर वेराइटी हैं, एक ब्राइट ऑरेंज एंड एक ब्राइट येलो। सो मैंने दोनों को ही लगाया एंड इन्होंने मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट दिया। हालांकि ये मेरे लिए फर्स्ट फ्लावर है येलो वैरायटी का, बट अगर आप चाहते हैं हाउ टू ग्रो एंड केयर अम्ब्रेला पोर्टुला का, तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो डाल दिया करूँगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग, स्टे ट्यून्ड।